वेलकम गाइस माय न्यू वीडियो। दोस्तों मेरे पास एक अल्ट्रा अर्टिगा नाम की जो है DTH सप्लाई है दोस्तों। और दोस्तों अधिकतर इसमें जो कुछ मिस्टेक आती है वो आज मैं बताने वाला हूँ आपको। तो दोस्तों वीडियो में एंड तक बने रहना। चैनल पर अगर पहली बार हो सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक करके कमेंट करके ज़रूर बताना मुझे कैसा लगा आपको वीडियो को एंड तक जरूर देख लेना। दोस्तों देख सकते हो मैंने सप्लाई निकाल दी है बाहर और कुछ इस प्रकार की दिखाई देती है। और इसमें अधिकतर जो आइटम ख़राब होता है दोस्तों वह मैं आज बताऊँ आपको। इसमें है देख सकते हो दोस्तों इसमें सप्लाई कुछ इस प्रकार होती है। मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। इसमें देख सकते हो दोस्तों इसमें सप्लाई होती है 3 वोल्ट और देख सकते हो ग्राउंड है 12 है और 24 वोल्ट और फिर ग्राउंड आ गई और फिर 5 वोल्ट की आएगी इसके अंदर सप्लाई। दोस्तों कुछ इस प्रकार की सप्लाई होती है इसमें दोस्तों। और इसमें अधिकतर जो आइटम ख़राब होता है दोस्तों इसमें जो एक ऐसी लगी हुई होती है। इसका मॉडल नंबर मैं आपको दिखाऊं तो ये देख सकते हो दोस्तों ये अभी की है। अभी ये चल रहा है जो साल की 2023 का जो नया सप्लाई आया है यही है इसमें। और मैं आपको दिखाऊं कौन सी ऐसी इसमें जल्दी ज़्यादा ख़राब होती है और कौन सी ऐसी आपको रिप्लेस करनी रहती है। देख सकते हो दोस्तों ये जो ऐसी है ना ये वाली ये अधिकतर ज़्यादा ख़राब यही होती है और इससे रिप्लेस करना होता है अपने को। हाँ देख सकते हो आप यो। और दोस्तों यही कहना चाहता हूँ आपको, अगर वीडियो अच्छा लगा हो, अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना। चैनल पे अगर नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।